हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं सोनू शर्मा नित्य इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों देख सकते हैं मेरे पास एक जो है बोट कंपनी का ब्लूटूथ पड़ा हुआ है। ये ब्लूटूथ है, नेक बैंड जिसको बोलते हैं। और दोस्तों इसमें दिक्कत ये है कि यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए लाइट आपको जलता हुआ दिखेगा, ठीक है। ये ब्लूटूथ हमारा जो है चल रहा है, मगर इसमें से आवाज़ नहीं आ रहा। दोनों साउंड दो बार जो कान में लगाते हैं स्पीकर, उसमें से आवाज़ नहीं आ रहा है। तो आइए देखेंगे इस वीडियो में उसमें से आवाज़ क्यों नहीं आ रहा है और इसको कैसे सही करेंगे। देखिए मैंने कनेक्ट करके रखा है, अभी गाना चालू किया है तो देखिए यहाँ पे लाइट जल रही है, ठीक है। तो मैं जैसे कि आपको दिखा दूँ, देखिए मैंने यहाँ पे इसको कनेक्ट करके रखा है। और एक चीज़ और दिखा देता हूँ मैं आपको। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये जो है बोट कंपनी की है। यहाँ पे भी देखिए लिखा हुआ है बोट, ये देख सकते हैं। तो इसी का कनेक्ट किया हुआ है इस ब्लूटूथ को, ठीक है। और इसका देखिए मैं अभी गाना बजाता हूँ और ये जो है इसमें से साउंड जो है हमारा वो नहीं आ रहा, ठीक है। देखिए लाइट जल रहा है यहाँ पे और मैं साउंड सुनाता हूँ। ये माइक है, देखिए यहाँ पे किसी प्रकार का कोई साउंड यहाँ पे नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इसी में इस वीडियो में जानेंगे कि इसको कैसे सही किया जाए, ठीक है। और इसको सही करना सीखेंगे इस वीडियो में। कि मैं फिलहाल इसको बंद कर देता हूँ। तो आइए देख लेते हैं खोल के कि यहाँ पे ये क्यों नहीं बज रहा है और कहाँ से क्या दिक्कत हो रहा है, ठीक है। तो वीडियो के साथ बने रहिए और मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन घंटी पे क्लिक कर लीजिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और मेरे सारे वीडियो को देख पाएँ मेरे इस चैनल के माध्यम से। तो चलिए दोस्तों, आइए मैं देख लेता हूँ। ये देखिए मैं वायर को इसे निकाल लिया बाहर, ठीक है ना। कभी कभी क्या होता है कि वायर मुड़ने की वजह से टूट जाता है, इसकी वजह से भी नहीं बचता है, ठीक है। सारा कुछ अच्छे से चेक करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा वायर है, देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा मुड़ा हुआ है, ठीक है। तो चलिए मैं एक बार और बजा के देख लेते हैं, शायद हो सकता है कि आवाज़ आ जाए। तो मैं पहले देख लेता हूँ। तो दोस्तों कुछ भी बजाने से आवाज़ नहीं आ रहा है। मैंने साउंड फुल करके रखा है और कोई भी यहाँ पे आवाज़ नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इसको हमें खोलना होगा और आइए देख लेते हैं खोल के। तो इस तरीके से हम देखिए इसे खोल देंगे, इजीली खुल जाता है दोस्तों। ये हमारा खुल चुका है, देखिए ये ऐसा ओपन हो गया, ठीक है। और इसका बैक कवर जो है ये वाला है, ये वाला जो यहाँ पे पीसीबी इसकी लगी हुई है, जहाँ पे सारी चीज़ें को कनेक्ट किया हुआ है। ये बैटरी की है, जो यहाँ पे ये दो वायर ये बैटरी की है जो कि पीसीबी में जा रही है, ठीक है। और मैं इसको यहाँ से देखिए चालू है तो बंद कर लेता हूँ। बंद हो चुका, ठीक है। और ये देख लेंगे यहाँ से कौन कौन सी वायर कहाँ कहाँ जा रही है। तो जो हमारी दो वायरें हैं यहाँ पे, दो वायर दो एक स्पीकर में है, यहाँ पे देख सकते हैं। दो वायर है यहाँ पे, एक दो वायर ये है और दो वायर आगे है, दो वायर पीछे है, ठीक है। तो यही हमारा दो वायर है जो इसमें है। और ये जो है तो ये वाला जो वायर है दोस्तों, ये रेड और वाइट वाला वायर इसी दोनों वायर में स्पीकर है, जो ये वाला हमारा ये लगा हुआ है, ठीक है। हमारा ये वाला स्पीकर लगा हुआ है इसमें, जो हमारे कान में सुनाई देता है वो ये वाला वायर का ये ऊपर वाला दोनों वायर है। तो इसको हम क्या करेंगे पहले जो है, और हमारा ये जो दो वायर आपको दिख रहा है ये वाला, ये वहां से आया हुआ है इसके लिए साउंड के लिए, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं कि हमारा जो स्पीकर है पहले इसमें आवाज़ आ रहा है कि नहीं, वो हम देख लेंगे, ठीक है। तो पहले हमें यही चेक करना होगा कि जो वहाँ से आउटपुट यहाँ से जो पीसीबी में से आउटपुट दे रहा है इसको वायर हमारा दो वायर, तो उसमें से सप्लाई हमारा सही से आ रहा है कि नहीं। तो अभी हम जाके सही कर पाएंगे। तो मैं इसको रिमूव कर लेता हूँ पहले यहाँ से। ये दोनों वायर को मैंने रिमूव कर लिया, ठीक है। तो मैंने दोनों वायर को रिमूव कर लिया और किसी एक ये दोनों वायर में दूसरे हेडफोन को लगा के हम सुनेंगे। ये एक स्पीकर है यहाँ पे, तो मैं इसको इसमें कनेक्शन करने का कोशिश करता हूँ, ठीक है। उसके बाद चालू करके देखेंगे कि ये बजता है कि नहीं।
तो देख सकते हैं दोस्तों, ये हमने यहाँ पे 2 वायर हमने जोड़ दिया है इसमें, ठीक है। हमने इसको कनेक्शन कर दिया है, ठीक है। ये 2 वायर अलग है जो कि हमारे स्पीकर का है, 2 वायर वहाँ से आया हुआ है, तो इसमें हमारा कनेक्शन जुड़ा हुआ है। तो मैंने इस स्पीकर को निकाल के ये वाले स्पीकर को लगा दिया हूँ, ठीक है। तो अभी इसको चालू कर लेंगे यहाँ पे, और ये कनेक्ट हो चुका है, इसीलिए बजा देते हैं, सुनते हैं एक बार। तो दोस्तों इसमें भी जो है साउंड नहीं आ रहा है, ठीक है। अब इसको हम अभी बंद कर लेंगे। ये हमने बंद कर लिया, ठीक है। और बंद करने के बाद इस वाले वायर को हम निकाल देंगे जो हमने लगाया था अभी, ठीक है। तो करेंगे साइड में, और जो पुराना वाला हमारा जो था पहले वाला, इसमें हम लगा देंगे उसको, ये दबा हुआ था, ठीक है। ये हो गया हमारा। और इसके जो है कैप को ऐसे लगा देंगे, टेम्पररी लगा देते हैं, ठीक है। अब इधर से हम इसको ओपन करते हैं, और ये जो हमारा यहाँ से इसको खोल लेते हैं। इसको हम अच्छे से खोल लेंगे। देखिए इस तरीके से मैंने ओपन कर लिया, तो ये ओपन हो चुका है, ठीक है। एक की है, इसका साइड कर लेते हैं, और इसको जो है हम इससे उल्टा करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा जो बात करते हैं यहाँ से, ये वाइब्रेट, सॉरी इसमें दोस्तों ये वाइब्रेट के लिए दिया है, वाइब्रेशन करेगा, बंद होगा चालू होगा तो वो वाइब्रेट करेगा, इसके लिए जो है ये दिया हुआ है। दोस्तों मैंने देख सकते हैं यहाँ पे दूसरा एक स्पीकर ले लिया है, और ये जो है यहाँ पे देखिए ये जो है बराबर काम कर रहा है। देखिए रीडिंग भी इसमें दिखा रहा है, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए रीडिंग दिखा रहा है, मैं इसको चेक कर रहा हूँ तो उसमें नहीं दिखा रहा था, शायद वो खराब होगा, ठीक है। तो मैं अभी जो है ये जो वायर है, मैं उसी जगह पे सोल्डर कर लेता हूँ जहाँ पहले किया था, ठीक है। और देखेंगे कि अभी जो है बज रहा है कि नहीं बज रहा है। तो चलिए मैं फटाफट कर लेता हूँ। तो ये भी हो चुका है, ठीक है। और हमारा दोनों वायर सोल्डर हो चुका है, और अभी हम इसको चालू कर लेते हैं। तो जैसे मैंने बताया था, ये बीच वाले बटन को ऐसे प्रेस करके रखेंगे, ठीक है। और देखते हैं चालू होता है कि नहीं। तो अभी जो है ब्लूटूथ हमारा चालू हो चुका, कनेक्ट भी हो गया है, ठीक है। अभी चालू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों अभी आवाज़ आने लगा, ठीक है। तो अभी जो है मैं आपको इसका आवाज़ सुना देता हूँ। ये माइक है, अभी चालू कर लेता हूँ मैं। देखिए कनेक्ट हो चुका है, और आवाज़ सुनिए इसका। तो आपको आवाज़ इसकी सुनाई दे रही होगी, ठीक है। और मैं इसको कम ज़्यादा भी करता हूँ। देखिए ये आवाज़ आपको सुनाई दे रही है, ठीक है, अच्छे तरीके से। तो चलिए अभी जो है हम क्या करेंगे, इसको बंद कर लेते हैं, ठीक है। और ये ब्लूटूथ को हम बंद कर लेते हैं। तो मैंने इसको बंद कर लिया, ठीक है, बंद कर लिया। इसको ऑफ कर देते हैं। और ये जो हमारा ये जो वायर है, हम इसको चेक कर लेते हैं। और शायद अभी बंद नहीं हुआ, देख सकते हैं दोस्तों, अभी जी लाइट यहाँ पे जल रहा था, तो ये बंद हो चुका है। और ये जो दोस्तों हमारा जो 2 वायर हमने निकाले थे इस माइक का, ये जो स्पीकर का ये वाले, तो इसको मैं एक बार चेक कर लेता हूँ मल्टीमीटर के थ्रू, इसमें भी कुछ रीडिंग आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। आखिर क्यों नहीं इसमें से आवाज़ आ रहा था, वो सारा कुछ देख लेते हैं। तो इसके स्पीकर के पॉइंट पे हम इसको लगा लेते हैं, ठीक है। दोस्तों इसके कहीं ना कहीं दिक्कत है, इसलिए नहीं आ रहा है। तो देखिए इसमें जो है रीडिंग नहीं आ रही है, ठीक है। इस वाले माइक में रीडिंग नहीं आ रही है दोस्तों। ये कहीं ना कहीं जो है वायर इसका डैमेज है, या स्पीकर में कुछ दिक्कत है, इसीलिए आवाज़ नहीं आ रही है, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा सा अंदर खींचने का कोशिश करता हूँ, शायद अंदर आ जाए, ठीक है। तो ये दोस्तों आ नहीं रहा है, मैं इसको बाहर खींच लेता हूँ इस तरीके से, ठीक है। देखिए इस तरीके से मैं खींच रहा हूँ बाहर, और इसको इसे बाहर निकाल लेते हैं। ये देखिए मैंने इसको बाहर निकाल लिया है, ठीक है। और अभी जो है हम इस वायर को ऐसे बाहर खींचते हैं। देखिए मैंने बाहर खींच लिया, ठीक है। और ये जो स्पीकर है हमारा नहीं चल रहा है,
ये क्यों नहीं चल रहा है, क्या दिक्कत है इसमें, वो भी देखेंगे। तो इसको पहले खोल लेते हैं। देखिए ऐसे करेंगे और ऐसे ही खुलता है, यहाँ से खुल जाएगा। ये जो बीच गैप दिख रहा है आपको, तो ज़्यादा टाइट रहता है तो दोस्तों नहीं खुलता है कभी कभी, और टूट भी जाता है, तो थोड़ा ध्यान से। तो अभी जो है नहीं खुल रहा है, तो मैं ब्लेड से खोल के देखता हूँ। तो यहाँ पे धीरे धीरे खुल रहा है, ठीक है। तो ब्लेड से खोला तो खुल गया, और अभी जो है हिला के खोलेंगे। तो चलिए हमारा ये निकल चुका है, ठीक है। अब इस स्पीकर को जो है हम मल्टीमीटर के थ्रू चेक कर लेते हैं, ठीक है, कि हमारा स्पीकर में रीडिंग आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर स्पीकर में रीडिंग आएगा तो समझ लीजिए कि हमारा स्पीकर सही है। तो स्पीकर में बीप की साउंड आ रही है, ठीक है, यानी स्पीकर खराब है। एक बार फिर वायर को हम चेक कर लेते हैं। क्या होता है कि वायर इसमें लगा रहता है, तो खिंचाव की वजह से ये नहीं रीडिंग दिखाता है या नहीं बजता है। फिर भी देखिए इसमें कुछ भी रीडिंग नहीं आ रहा है, ठीक है, कुछ भी रीडिंग नहीं आ रहा है। और कौन से वायर खराब है वो भी देख लेते हैं। तो देख लेते हैं। तो ये वाला वायर हमारा रीडिंग दिखा रहा है, क्योंकि इसी वायर में मैंने वहाँ पर टच किया हुआ है। और व्हाइट में टच करते हैं तो दूसरे पॉइंट पे, तो देखिए इसका मतलब ये है कि जो व्हाइट वाला हमारा वायर है, ये वाला, ये पिंक वाला वायर जो है ठीक है। व्हाइट वाले वायर में लगा के देखते हैं, रीडिंग नहीं आ रहा है, क्योंकि यहाँ से रीडिंग नहीं आ रहा, तभी जो है देखिए, तो व्हाइट वाला वायर में ही रीडिंग नहीं आ रहा है, ठीक है। इसका मतलब जो इसमें व्हाइट वाला वायर है वही खराब है। तो इसको हमें ऐसे बाहर खींचना होगा, ठीक है, बाहर खींच के निकाल लेंगे, और दूसरा वायर इसमें हम लगा देंगे, ठीक है। तो दूसरा वायर लगाने के लिए पहले मैं इसको यहाँ से रिमूव कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैंने रिमूव कर लिया है। तो दोस्तों हमने यहाँ पे देख सकते हैं 2 वायर हमने ले लिया है। 2 दूसरे जो स्पीकर से हमने निकाले हुए हैं, जो कि वायर वाले होते हैं उसमें से, ठीक है। तो हमारा 2 वायर हो चुका है, और इससे थोड़ा सा ये पतला है, मतलब ये थोड़ा सा पतला है और ये थोड़ा हैवी है, ठीक है। तो इसको हम ऐसे बाहर निकाल लेंगे, और बाहर निकालने से पहले क्या करेंगे कि इसका जो 2 वायर है, इसके अंदर हम इसको ज्वाइंट कर लेंगे, ठीक है, इस वाले पॉइंट को। तो इधर से खींचेंगे तो ऐसे आ जाएगा। तो इस वाले पॉइंट को हम क्या करेंगे, इसमें गट्टी को खोल लेते हैं। तो इस वाले गट्टी को मैंने खोल लिया है, ठीक है, और इसको हम यहाँ पे सोल्डर कर लेंगे। और वहाँ पे क्या करेंगे, सोल्डर करने के बाद हम आसानी से इसको बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। तो हमने सोल्डर कर लिया है, ठीक है। और अभी जो है हम इसमें धीरे धीरे खींच लेते हैं इसको। शायद हो सकता है दोस्तों निकल जाए इस तरीके से, क्योंकि यहाँ पे डालने में दिक्कत होगी हमको, तो इसलिए मैंने जो है इस तरीके से थोड़ा सा जुगाड़ लगाया है, ताकि अच्छे से निकल जाए, ठीक है। क्योंकि हमारा निकल जाएगा तो अच्छी बात है। तो देखिए ये निकल गया है अच्छे तरीके से, और इसको निकाल लेते हैं। तो ये बाहर हमारा आ गया है, बस वायर को साइड कर लेते हैं, और इस वायर को ऐसे खींच लेंगे जैसे पहले था। और इसका जो 2 स्पीकर था, हम इसी के वायर में जोड़ लेंगे, क्योंकि इसका भी ऐसे ही जोड़ा हुआ था, तो हम उसको डायरेक्टली वैसे ही जोड़ लेते हैं। कंप्लीट हो चुका है कनेक्शन। अब इसको हम खींच लेंगे, ऐसे खींच के जैसे पहले था दोस्तों, ऐसे ही इसको हम इसमें पैक कर लेंगे। देखिए मैंने इसको ऐसे ही पैक कर लिया है, ठीक है। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब इस वाले पॉइंट को हमको क्या करना होगा, तो जो इसका पॉइंट था, यहाँ पे हमें इसमें अंदर डालना होगा, ठीक है। तो इसको अंदर डालने के लिए दूसरा वाला पॉइंट है, इसको खींच के बराबर कर लेंगे, और इसको शोल्डर कर लेंगे दोस्तों, नहीं तो ये जो है निकलेगा नहीं, ठीक है। इस तरीके से हम इसमें शोल्डर कर लिया, और अभी जो है हम इसके अंदर डाल के धीरे धीरे खींचेंगे। शायद दोस्तों चांस से आने का, क्योंकि ये थोड़ा हैवी था और ये थोड़ा पतला है, तो शायद इसके अंदर से या बाहर आ जाए, ठीक है। तो ये इस तरीके से इसमें डालने की कोशिश करेंगे। तो देखिए अभी जो है थोड़ा सा फंस रहा है यहाँ पे, और इसको हम ऐसे पीछे खींचेंगे तो होगा नहीं काम। तो मैं इसके अंदर से पहले इसे डाल लेता हूँ, ठीक है, इस तरीके से इसे खींच लूँगा, और फिर इसके अंदर डालता हूँ। तो ये अभी जा नहीं रहा है, क्योंकि यहाँ पे अड़ रहा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे होल थोड़ा सा कम होगा इसीलिए।
थोड़ा सा हमें क्लीन करना होगा। ये कवर यहाँ फंस गया है थोड़ा सा, देखिए ये निकल चुका है और आसानी से भी चला जाएगा जहाँ तक मेरे को लगता है। इसको थोड़ा सा सीधा कर लेते हैं। तो अभी भी ये नहीं जा रहा है, क्यों नहीं जा रहा है इसको देखते हैं, थोड़ा सा अच्छे से मोड़ लेंगे। तो उधर से आ रहा है बट इधर से जो है नहीं जा रहा है। और अभी देखिए आ चुका है ये हमारा। इसको ऐसे खींचने का कोशिश करेंगे। तो इसको पहले हम यहाँ पे जोड़ लेते हैं, ठीक है। तो ये जो पुराना, ये जो मैंने लगाया था चेक करने के लिए, इसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ। और वहाँ से दोनों जो था इसको रिमूव कर लिया मैं। और इसको ऐसे खोलेंगे, खोल के इसका जो कनेक्शन था यहाँ पे दोनों को मैंने किया था सोल्डर, इसको वापस कर लेते हैं वो अलग अलग। तो ये हो चुका है अलग अलग, ठीक है। और इसको हम इसी जगह पे सोल्डर कर लेंगे। तो ये भी वायर हमारा जुड़ चुका है अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसको हम यहाँ पे ऐसे लगा देते हैं, ठीक है, जैसे लगा हुआ था। शायद इसी तरीके से लगा हुआ था, शायद इस तरीके से था, ठीक है। इस तरीके से गलत लग रहा था। तो अभी जो है मैंने इसको जोड़ लिया है यहाँ पे, ठीक है। जोड़ने के बाद अभी इसको हम चालू करते हैं, क्योंकि हमको हर बार दोस्तों चेक करना होगा कि इसमें साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो देखिए मैंने चालू कर लिया है और इसमें साउंड आना चाहिए। ये वाला जो ये वाला पॉइंट है, स्पीकर है, इसमें साउंड आना चाहिए। तो अभी जो है हमारा मोबाइल है, इसको मैं चालू कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों साउंड आपको सुनाई दे रहा है। तो हमारा एक साइड का काम हो गया है, मतलब एक साइड का स्पीकर बन गया है। देखिए इसमें जो है आपको साउंड सुनाई दे रहा है, देख सकते हैं इसमें साउंड आपको सुनाई देने लगा। मैंने ये एक तरफ का स्पीकर को रिपेयर कर दिया है, यानी इसका वायर ही खराब था। तो दूसरे तरीके वाले जो दूसरे साइड में जो स्पीकर है उसको भी देख लेते हैं, ठीक है। तो चलिए, तो हमारा एक साइड का जो है रिपेयर हो चुका है और इसको में जो है हम इसको बंद कर लेंगे पहले। देखिए मैं इसको अच्छे बंद कर लूँगा, ये बंद हो चुका, ठीक है। और हमको इसी तरीके से इसमें ऐसे लगाना होगा जैसे कि पहले लगा हुआ था, ठीक है। और इसका बटन एक पर ऊपर साइड में था इस तरीके से ऐसे, तो हम उसी तरीके से लगा देंगे। उससे पहले यहाँ पे जो है वाइब्रेटर का 2 वायर सोल्डर हुआ था, यहाँ पे वाइब्रेटर का वायर जो है मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, ठीक है। सोल्डर हमारा कंप्लीट हो चुका है और इसको हम इसमें फिट कर लेते हैं। जैसे फिट था वैसे ही तरीके से हम इसमें सारा कुछ जो है फिटिंग का काम कर लेते हैं, ठीक है। सेपरेट वैसे ही बैठा देंगे। ये हमारा बैठ चुका है, ठीक है। ये हमारा काम हो चुका है एक साइड का। अब दूसरी साइड का बचा दोस्तों। तो दूसरी साइड में भी हम ये जो स्पीकर है तो इसको खोलेंगे, ठीक है। नहीं तो पता नहीं चलेगा, तो उसमें हमने खोला था तो इसको भी खोल के चेक करना होगा, ठीक है। तो इसको हम ऐसे धीरे धीरे खोल लेंगे। हमारा चालू हो चुका है, देखिए ये इसमें से दे रहा, ठीक है। और देखिए ये वाला मैं इसको बंद कर दिया, ठीक है। तो आपने देख लिया मैंने किस तरीके से इसको रिपेयर किया है, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर चैनल है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।